हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम शरबत-ए-एजाज के बारे में बात करेंगे। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल काम की नॉलेज। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में लगे नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। सिपजर शरबत-ए-एजाज फेफड़ों से विषैले पदार्थों को हटाता है और मुक्त श्वास को बढ़ावा देता है। सिपजर शरबत-ए-एजाज में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट और अन्य पोषण तत्व होते हैं। सिपजर शरबत-ए-एजाज आपके प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाता है, जो प्रदूषण एवं धुएं से बचाने में मदद करता है। सिपजर शरबत-ए-एजाज ठंड, खांसी, टॉन्सिल्स, गले में खरांश और ब्रोंकियल जैसी बीमारियों में मदद करता है। सिपजर शरबत-ए-एजाज धूम्रपान करने वालों को खांसी से राहत प्रदान करने में मदद करता है। सिपजर शरबत-ए-एजाज फेफड़ों से टार और बलगम को हटाने में मदद करता है। सिपजर शरबत-ए-एजाज छींक आने, नाक बहने या गला जाम होने की स्थिति में उपयोग किया जाता है। सिपजर शरबत-ए-एजाज लेने से खांसी, जुकाम, नज़ला और टीबी रोग में भी फ़ायदा मिलता है। सिपजर शरबत-ए-एजाज एक हर्बल दवा है जो छाती से बलगम को बाहर निकालता है, ब्रोंकाइटिस के तीव्र लक्षणों में राहत देता है। सिपजर शरबत-ए-एजाज से कफ निकालना आसान हो जाता है। सिपजर शरबत-ए-एजाज जुकाम और खांसी में भी उपयोग किया जाता है। अब बात करते हैं इसका यूज करने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं। सिपजर शरबत-ए-एजाज 100% हर्बल दवा है। यह GMP और अन्य प्रमुख संस्थानों द्वारा प्रमाणित है। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। अब बात करते हैं इसकी डोज किस तरीके से लेना चाहिए। एक अडल्ट व्यक्ति 20 से 25 ml सुबह और शाम पानी के साथ यूज कर सकता है, या फिर आपके डॉक्टर या हकीम ने जिस तरीके से आपको बताया है उस तरीके से आप इसकी डोज ले सकते हैं। इसे खरीदने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, या फिर ऑनलाइन खरीदने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी पोर्टल पर जाकर ऑनलाइन ऑर्डर बुक कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए सभी पोर्टल पर सिपजर कंपनी के प्रोडक्ट अवेलेबल हैं। यहां से आप कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, और किसी मेडिसिन से रिलेटिव आपका कोई सवाल है तब आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।